हाउ टू फिक्स फेसबुक स्टोरी म्यूज़िक साउंड प्रॉब्लम। अभी के टाइम पर आप फेसबुक के अंदर एक प्रॉब्लम को फेस करते होंगे जो कि साउंड से रिलेटेड है। अभी आप खुद का स्टोरी देखने जाओ या फिर दोस्त का स्टोरी या फिर कोई फ्रेंड का स्टोरी देखने जाओ तो भाई आपका स्टोरी के अंदर साउंड देखने को नहीं मिलता है। आपको यहाँ पर किसी का भी साउंड यहाँ पर सुनाई नहीं देता है। कोई भी स्टेटस देखो, कोई भी स्टोरी देखो, किसी का भी आपको यहाँ पर साउंड देखने को नहीं मिलेगा। सबसे पहले आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताना है ये जो साउंड प्रॉब्लम है फेसबुक के अंदर स्टोरी पर, ये कब से आ रहे, कितने तारीख से आ रहे। प्लीज़ यार इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताइए और 1 मिनट के अंदर इनका मैं सॉल्यूशन देने वाला हूँ, ठीक है। तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको फिक्स करना काफ़ी ईजी है। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, देखिए यहाँ पर आपको एक फेसबुक ऐप दिखेगा यहाँ पर, ठीक है। फेसबुक ऐप को इस टैब से लॉन्ग प्रेस करना है, ठीक है। आपको आई इन्फॉर्मेशन पे आना है। फेसबुक ऐप को इस टैब से एक बार 4 स्टॉप कर लीजिए और भाई करने के बाद आपको यहाँ पर स्टोरेज एंड कैचे मिलेगा तो आपको क्लियर कैचे सिर्फ करना है, ठीक है। अभी क्लियर स्टोरेज मत कीजिए, अभी बाद में करना है, मैं आपको बताऊँगा कब करना है, ठीक है। और अब इसके बाद करना क्या होगा, देखिए आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको सर्च पे आना है और आपको टाइप करना है फेसबुक ऐप अपडेट 2025, ठीक है। और इसके बाद आपको सर्च वाले ऑप्शन पे टाइप करना है। काफ़ी लोगों का वीडियो पे ये भी कमेंट आए कि बता रहे थे भाई मैंने गूगल प्ले स्टोर से फेसबुक ऐप को अपडेट किया है, अपडेट करने के बाद फेसबुक के अंदर म्यूज़िक पर साउंड प्रॉब्लम आए हैं। तो काफ़ी लोगों का ऐप अपडेट करने के बाद प्रॉब्लम आई है और काफ़ी लोग अभी तक ऐप को अपडेट नहीं किए। दोनों सॉल्यूशन दूंगा, ठीक है। तो आपको गूगल प्ले स्टोर से होगा, आपको 1 नंबर पे टाइप करना है, ठीक है। अगर कोई अपडेट शो होता है तो इस टैब से क्लिक करके फेसबुक ऐप को पहले अपडेट कर लीजिए, ठीक है। जैसे आप अपडेट कर लोगे, काफ़ी लोगों का तो अपडेट करने के बाद प्रॉब्लम आए है ना, काफ़ी लोगों का प्रॉब्लम फिक्स भी हो जाती है, ठीक है। जैसे आप ये काम करोगे उसके बाद देखिए यहाँ पे मिलेगा आपका फ़ोन का पावर बटन, वॉल्यूम बटन अप डाउन। तो कोई भी वॉल्यूम बटन को प्रेस करो और यहाँ पर देख लो आपका जो यहाँ साउंड वाला ऑप्शन है ये फुल है कि नहीं, ठीक है। तो इस टैब से आपको यहाँ पर फुल कर लेना है, ठीक है, पूरा फुल कर लेना है। इसके बाद आपको करना क्या होगा, देखिए अब आना है आपको फेसबुक के अंदर। यहाँ पे आप जैसे आओगे, किसी का भी स्टोरी देखो, यहाँ पे क्लिक करता हूँ, आपने देखा यहाँ पर साउंड वाला प्रॉब्लम फिक्स हो गए हैं। फिर भी आपका साउंड वाला प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुए हैं तो एक बार यहाँ पर क्लियर स्टोरेज कर लीजिएगा, ठीक है। और आपको यहाँ पर डिलीट पे क्लिक कर लेना है। फिर भी नहीं होता है तो एक और तरीका बताता हूँ, देखिए फेसबुक ऐप को इस टैब से लॉन्ग प्रेस करो और यहाँ पर डिलीट मिलेगा, अनइंस्टॉल कर लो। फिर से आप उसको इंस्टॉल डाउनलोड करो गूगल प्ले स्टोर से, ID पासवर्ड डालकर लॉगिन करो। आप